मैं अप्पू के घर में उस वक्त। वहां पर क्या कर रही हो तुम? यार, उस मरियम ने मुझसे पंगा लिया है। मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन उसने तो मेरा पूरा ऑफिस ही उलट-पलट कर दिया। एक चीज भी सलामत नहीं छोड़ी उसने मेरे ऑफिस में। ये क्या कह रही हो एलिफ? अब तुम जज मत करना मुझे। तो तुमने हल ये निकाला कि उसके घर जाकर खुद उसे पागल कर दो। वाह एलिफ, कमाल कर दिया तुमने। मेरा यहाँ आने का कोई इरादा नहीं था, तुम जानती हो ये, लेकिन हालात ऐसे हो जाएंगे अंदाजा नहीं था। कुछ भी समझ में नहीं आ रहा मेरी तो। क्या कहूँ मैं तुम्हें, मेरा तो सुन के दिमाग घूम गया। बस मॉम को कुछ मत बताना प्लीज, ठीक है? सिर्फ तुम्हें बताया है। और हाँ, मुझे कुछ कपड़े चाहिए। तो तुम वहीं रहोगी क्या? हमेशा के लिए नहीं। अच्छा एलिफ, मैं अब फोन रख रही हूँ क्योंकि मेरा दिमाग घूम रहा है सब सुनकर। इससे तो बेहतर था कि मैं तुम्हें बताती ही नहीं। मसला तो फिर भी रहता ना। मेरे कपड़े? कपड़े मिल जाएंगे तुम्हें, परेशान नहीं हो। लेकिन बता रही हूँ, इसके अलावा कुछ और नहीं मांगना। अपना फैसला करो जल्दी और उसके बाद घर वापस आओ फौरन। ठीक है ठीक है, रखती हूँ मैं, बाय बाय। हर किसी को तलकीन करते करते अब तो थक गई हूँ मैं। कैसा अजीबो गरीब उदास सा घर है ये, और डेकोरेशन भी कितनी अजीब सी है।